ये कहानी 8 महीने पुरानी है और इस स्टोरी का जो हम इन्वान देने वाले हैं वो है जी स्टोरी ऑफ माय पैरट। अप्रैल की 22 तारीख को हम गए थे एक बेबी पैरट लेने के लिए, जो कि अभी ये बैठा हुआ है। जब हम उसके पास गए देखने के लिए तो उसके पास दो थे, एक वायलेट का परा था रिंग नेक और ये अलेक्जेंड्रियन था। हमारे पास दो चॉइसेस थी, या हम रिंग नेक का वायलेट लेते या फिर हम ये लेते। मैंने और मेरे भाई ने चूज़ किया कि हम ये ही लेते हैं क्योंकि इसका साइज़ भी बड़ा है और बातें भी ज़्यादा करता है, तो इसलिए हमने ये लेने का फ़ैसला किया। 24 तारीख को हमने इसको खरीद लिया। तो जब मैंने ये पैरट लिया तो मैंने डिसाइड किया कि रोज़ की इसकी मैं एक तस्वीर और वीडियोस में बनाऊंगा, और ऐसा ही किया मैंने। उस वक्त तक मैंने कहा वीडियोस बनाऊंगा जब तक ये बोलना नहीं स्टार्ट हो जाता। नहीं, जब तक ये बोलना नहीं स्टार्ट हो जाएगा।